गर्मी इतना ज्यादा होता है कि ये आदमी गर्मी से बहुत परेशान होता है। वह गर्मी से 9-10 पंखा लगाता है, लेकिन फिर भी उसका गर्मी खत्म नहीं होता है। तो वह गर्मी से एक फ्रिज लाता है और फ्रिज के अंदर जाके सो जाता है, लेकिन गर्मी से फ्रिज भी जल जाता है। तो फिर आदमी एक बर्फ का घर बनाता है और बर्फ का ही बेड बना के उस पे सोता है, लेकिन गर्मी इतना ज्यादा होता है कि गर्मी से बर्फ का घर भी पिघल जाता है। गुस्से से आदमी का खून खौलने लगता है। ये देख के आदमी का बंदर कभी ना पिघलने वाला बहुत सारा बर्फ लाता है और आदमी बर्फ पर लेट जाता है और अपना गर्मी दूर करता है, लेकिन बंदर फिर भी रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।